Hello friends, now we are going to next part of respiratory examination, that is auscultation, which is very commonly performed. Okay, so once आपने हिस्ट्री ले ली, आपको पता चल गया कि रेस्पिरेटरी कंप्लेंट है, आपने पहले इंस्पेक्शन किया, पाल्पेशन किया, फिर अभी हमने थोड़ी एक ने लास्ट लेक्चर में परकशन भी देखा था, तो आपको कुछ ऐसा लगता है क्लिनिकल एबनॉर्मलिटी सस्पेक्ट कर रहे हो या रेस्पिरेटरी कोई प्रॉब्लम है, तो मोस्ट कॉमनली परफॉर्म्ड एग्जामिनेशन जो होता है वो ऑस्कल्टेशन होता है। सो ऑस्कल्टेशन में सिटिंग पोजीशन या लाइन डाउन पोजीशन में परफॉर्म कर सकता हूं। मोस्टली सिटिंग एंड स्टैंडिंग पोजीशन में परफॉर्म करना चाहिए, क्योंकि मुझे पोस्टेरियरली भी ऑस्कल्टेट करना होता है, मुझे एंटीरियरली भी ऑस्कल्टेट करना होता है। तो ऑस्कल्टेशन करते समय जरूरी है कि एक क्वाइट एनवायरनमेंट हो, ताकि कोई एडवांटेशियस साउंड या कोई एबनॉर्मल साउंड हो वो मिस ना हो जाए, है ना। हम ऑस्कल्टेट कर रहे हैं कि भैया नॉर्मल लंग साउंड्स है कि नहीं है, तो क्वाइट एनवायरनमेंट होना चाहिए। पेशेंट आइडियली सिटिंग या स्टैंडिंग पोजीशन में होना चाहिए। अब मैं जैसे हर एग्जामिनेशन में करता हूं कि अपने आप को इंट्रोड्यूस कराना, है ना, पेशेंट का खुद का बायो जान लेना कि भैया पेशेंट का नाम वगैरह बराबर है कि नहीं है, कोई रॉन्ग पेशेंट तो नहीं है। तो ये रूटीन होता है हमेशा की तरह। पेशेंट का कंसेंट ऑब्टेन करना, उसे उस क्या हम करने वाले हैं वो चीज एक्सप्लेन करना, प्रॉपर हैंड हाइजीन करना, है ना। इस तरीके से ये बेसिक्स जो होते हैं वो हम फॉलो करते हैं। उसके बाद हम ऑस्कल्टेशन की शुरुआत करेंगे। तो ऑस्कल्टेशन करते समय हम डायफ्राम ऑफ द स्टेथोस्कोप का यूज करते हैं। दिस इज डायफ्राम एंड दिस इज बेल। डायफ्राम मोस्टली सारे जो इंटेंसिटीज होती है, लो पिच रहे, हाई पिच रहे, है ना, मिक्स्ड टाइप की जो होती है पिचेस, वो यूज हम उससे ऑडिबल हो जाती है। बल्कि लो पिच साउंड्स जो होते हैं वो हम बेल ऑफ द स्टेथोस्कोप यूज करते हैं उसके लिए, जो कि हम कार्डियक एग्जामिनेशन में यूज करेंगे। अब यहां पर ऑस्कल्टेशन करते समय इंपॉर्टेंट है आपको जानना, देखो हमने लास्ट परकशन वाले पार्ट में सरफेस एनाटॉमी देख ली थी, अपर लोब, मिडल लोब, लोअर लोब, राइट साइड में, है ना। जो लेफ्ट साइड है वहां सिर्फ ऑब्लिक फिशर होती है, लेफ्ट साइड में सिर्फ ऑब्लिक फिशर होती है, माइनर फिशर तो नहीं होती है। तो लेफ्ट में हम अपर लोब और लोअर लोब कंसीडर करते हैं। लार्ज पार्ट ऑफ द पोस्टेरियर चेस्ट इज व्हाट, लोअर लोब। ये भी हम लास्ट लेक्चर में देख चुके हैं, परकशन वाले में, सरफेस एनाटॉमी जहां हमने डिस्कस की थी, है ना। लार्ज पोर्शन ऑफ द एंटीरियर चेस्ट इज अपर लोब, whereas axilla और lateral chest is only region जहां पे आपको तीनों लोब, राइट साइड में तीनों लोब, क्योंकि राइट में 3 लोब होते हैं, लेफ्ट में तो 2 ही लोब रहेंगे, तीनों लोब राइट साइड में आप ऑस्कल्टेट कर सकते हो। जब मैं ऑस्कल्ट कर रहा हूं तो मैं कंपेयर करता हूं बायलैटरली जो मुझे साउंड्स आ रहे हैं। अब साउंड्स क्या होते हैं, क्या मुझे ऑस्कल्टेट करना है वो जरूरी है। तो ऑस्कल्टेट करते समय मैं 3 चीजें ऑस्कल्टेट करूंगा। पहला एक होता है ब्रेथ साउंड, माने उसकी इंटेंसिटी क्या है, ब्रेथ साउंड की इंटेंसिटी नॉर्मल है, इंक्रीज्ड है कि डिक्रीज्ड है। उसके बाद ब्रेथ साउंड की क्वालिटी पे मैं ध्यान दूंगा। जब बात ब्रेथ साउंड की क्वालिटी की आती है तो 3 तरीके के ब्रेथ साउंड, आई एम गोइंग टू गिव दोज इमेजेस, सम एक्सप्लेनेशंस along with this video side by side, so you can see there are 3 types of what breath sounds. One is bronchial, another one is bronchovesicular, and last one is vesicular. So when it comes to bronchial sound, it is like air is passing through hollow tube, मतलब किसी hollow tube में से जब हवा पास होती है, so this makes bronchial sound, which is clearly heard over the trachea. So when I auscultate over trachea, there should be what, bronchial sound, audible bronchial sound. सांस लीजिए, छोड़ते जाइए, लेते जाइए। So this gives a as if you are putting air into hollow tube. It is called bronchial sound. The time this air moves peripherally into lung tissue, this sound gets muffled. इनके ऊपर lung tissue के कारण इनकी इंटेंसिटी, इनकी पिच कम हो जाती है, वो लो पिच हो जाते हैं। ब्रोंकियल साउंड जो थे वो हाई पिच थे, जो ट्रकिया में नॉर्मली होते हैं, है ना। जब मैं पेरिफेरी ऑफ लंग्स में जाता हूं तो साउंड्स वेसिकुलर हो जाते हैं, और वेसिकुलर साउंड्स लो पिच होते हैं। Whereas there is another kind of sound which is again normal over some area, which is called bronchovesicular sound. So this bronchovesicular sound is best heard in upper sternum as well as posteriorly in paraspinal region around upper thoracic vertebrae. Around this area, around this upper thoracic vertebrae, paraspinally you can best hear this, in this around this area you can best hear this, which sound, bronchovesicular sound, and in upper sternum you can best hear bronchovesicular sound, whereas peripherally it is vesicular due to muffling of sounds, and over trachea it is bronchial. So
अगर ये ब्रोंकियल साउंड जो नॉर्मली ट्रकिया पे आना चाहिए वो अगर मुझे पेरिफेरली सुनाई दे तो इसका मतलब है कि जो इंटेंसिटी कम होनी चाहिए थी हुई नहीं, वो वेसिकुलर टर्न नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? देयर कैन बी सम कंसोलिडेशन, देयर कैन बी फ्लूइड। यू नो साउंड जब किसी टफ सरफेस से पास होगा तो उसकी इंटेंसिटी ज्यादा हो जाएगी। बल्कि जब कोई निमोथोरैक्स है, एम्फाइजीमा जैसी पैथोलॉजी है जहां एयर कलेक्शन है, तो वो साउंड जो होगा है ना, वो साउंड और कम हो जाएगा। तो जब ये साउंड यहां से लंग टिश्यू में पास होगा तो वेसिकुलर इंटेंसिटी का होना चाहिए, जिसकी ऑडियो क्लिप्स मैं एम्बेड कर रहा हूं इसी वीडियो के साथ, सो दैट यू शुड बी एबल टू अंडरस्टैंड, आपको समझ में आए कि वो साउंड्स कैसे सुनाई देते हैं। तो भैया इस तरीके से ये जो साउंड्स आपको सुनाई देंगे, वेसिकुलर साउंड्स जो आपको सुनाई देंगे, ये नॉर्मल पेरिफेरी ऑफ द लंग्स में रहेंगे, ब्रोंकोवेसिकुलर साउंड अपर स्टर्नम में रहेंगे, पैरास्पाइनली अराउंड अपर थोरेसिक वर्टिब्रा में रहेंगे, और ब्रोंकियल साउंड्स नॉर्मली ट्रकिया में रहेंगे। अगर ये ब्रोंकियल साउंड आपको और कहीं सुनाई देने लग जाए तो इट इज एबनॉर्मल, इट शोज द कलेक्शन, इट शोज द मास, इट शोज द कंसोलिडेशन और फ्लूइड। तो आपको अगर इस तरीके से एबनॉर्मल ब्रोंकियल साउंड अगर सुनाई देते हैं तो कंफर्म करने के लिए आप नेक्स्ट जो ऑस्कल्टेशन में टेस्ट करते हो, दैट इज कॉल्ड वोकल रेजोनेंस। जब मैं वोकल रेजोनेंस बोलता हूं तो साउंड किस तरीके से मेरे एयरवे से ट्रेवल हो रहा है वो मैं देखता हूं। तो मैं जब वोकल रेजोनेंस बोलता हूं तो वोकल रेजोनेंस में एक होता है ईगोफोनी, एक होता है ब्रोंकोफोनी और एक होता है विस्परिंग पेक्टोरिलोकी। ठीक है, तो 3 तरीके की टेस्ट मैं कर सकता हूं वोकल रेजोनेंस में। ईगोफोनी का मतलब होता है जब मैं पेशेंट को ई ये लेटर प्रोनाउंस करने के लिए बोलता हूं तो दैट ई इफ नॉर्मली पासिंग डाउन, ओके, इट विल बी ऑडिबल एज ई ओनली, okay, with low intensity. But if there is consolidation, say there is bronchial sounds peripherally which is abnormal, then this E will be audible as A. I'll ask patient to say E, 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 E म्हणत जा, E, E, E म्हणा, E, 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 So when I ask patient to pronounce word E, it will be audible as a E only, okay? But the time there is some consolidation कि भैया वहाँ bronchial था, मैंने जब breath sound चेक किया था, समझो bronchial आ गया, कोई consolidation है, मुझे कंफर्म करना है उसी एरिया में, तो मैंने E प्रोनाउंस करने लगाया तो वो नेजल A जैसा प्रोनाउंस करेगा, सो दिस इज लाइक नेजल A। इसे ब्लीटिंग गोट का साउंड, यानी जो शिप या गोट होती है वो जब क्राई करती है तो इस तरीके का साउंड प्रोनाउंस होगा। तो वो जो ई अगर इस तरीके से प्रोनाउंस हो जाए, यानी इस तरीके से आपको सुनाई दे, नॉट प्रोनाउंस, अगर वो ई प्रोनाउंस कर रहा है और आपको ईयर पीस से वो ए की तरह सुनाई दे, नेजल ए की तरह सुनाई दे, तो दिस इज कॉल्ड व्हाट? दिस इज कॉल्ड ई टू ए, दैट इज ईगोफोनी। E is turning to be A, nasal A, egophony, sign of some collection, consolidation. Again, next in vocal resonance, we are going to see bronchophony. I'll ask patient to say 99. The time patient say 99, I'll auscultate over suspicious area, जहां मुझे bronchial breathing लगी होगी, जो कि abnormal है बाकी जगहों पर, तो वहां मैं ऑस्कल्टेट करके देखूंगा। और 99 जो होता है वो अगर मुझे बहुत लाउडली और क्लियरली मेरे ईयर पीस में से सुनाई देने लग जाए तो इसका मतलब वहां पर क्या हो गया है? कंसोलिडेशन या फ्लूइड कलेक्शन हो गया है। तो 99 99 99 मना 99 99 99 99 99 99 99 99 99 99. Okay, I'll auscultate all over, but wherever I find suspicious area 99 during my breath sound check, where I found some bronchial breathing, I am just auscultating over those areas to confirm through this bronchophony or egophony. So in bronchophony, I'll ask patient to say 99 repeatedly. If this 99, अगर ये 99 मेरे ईयर पीस में से लाउडली सुनाई आने लग जाए चेस्ट एरिया के ऊपर, लाउडली, नॉर्मल से ज्यादा इंटेंसिटी से, तो इसका मतलब वहां कुछ कलेक्शन है ना।
And the last one is whispering pectoriloquy. Whispering pectoriloquy का मतलब होता है मैं पेशेंट को कोई एक वर्ड जैसे 99 भी हो सकता है या जनरली 1 2 3 बोलने लगाते हैं, वो विस्पर यानी मुंह के मुंह में बोलो, आवाज ज्यादा बाहर नहीं आनी चाहिए. If it is clearly audible, loud, है ना, तो that means there is some consolidation or effusion, है ना. Otherwise whispering should not be audible through earpiece. 1 2 3 तोंडातल्या तोंडात बोला. So like this, I'll auscultate over all suspicious area where I found bronchial breathing to see whether this whispering pectoriloquy is audible. If it is audible, when patient is whispering 1 2 3 1 2 3, then that means वहां पर कोई consolidation और कुछ collection present है. ठीक है. तो इस तरीके से हम पहले हमने इंटेंसिटी ऑफ ब्रेथ साउंड, क्वालिटी ऑफ ब्रेथ साउंड देखी. क्वालिटी में ब्रोंकियल अगर मुझे पेरिफेरी में मिल गया जहां वेसिकुलर होना चाहिए, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं वो कंडक्शन ज्यादा हो रहा है. उसे कंफर्म करने के लिए मैंने वोकल रेजोनेंस चेक किया, जिसमें हमने ईगोफोनी, ब्रोंकोफोनी और विस्परिंग पेक्टोरिलोकी देखा. एट द एंड हम ऑस्कल्टेट करते हैं कोई एडेड या एडवांटेशियस साउंड है क्या. उसके लिए हम बायलैटरली अपर मिडल लोअर चेस्ट, पोस्टेरियरली अपर मिडल लोअर चेस्ट में ऑस्कल्टेट करते हैं. बायलैटरली अपर मिडल लोअर चेस्ट में, है ना, बायलैटरली कंपेयर करते हैं राइट साइड टू लेफ्ट साइड टू सी वेदर देयर इज सम एडवांटेशियस और एडेड साउंड. लाइक इट कैन बी प्लूरल रब. प्लूरल रब होता है कब, जब प्लूरा जो होता है वो इंफ्लेम्ड हो जाए, लाइक प्लूरसी या प्लूराइटिस बोलते हैं जिसे हम लोग, या फिर जैसे पल्मोनरी एम्बोलिज्म में भी प्लूरल रब ऑडिबल हो सकता है, या कुछ निमोनियाज में भी प्लूरल रब ऑडिबल हो सकता है, क्योंकि फ्रिक्शन जो होता है वो बढ़ जाता है, लुब्रिकेशन कम हो जाता है प्लूरा के बीच का, प्लूरा इन्फ्लेम्ड होने पे. या विजेस या रोंकाई जिसे हम बोलते हैं, वो ब्रोंकोस्पाज्म में जिस तरीके से सुनाई जाती है विजेस या रोंकाई, वो ऑडिबल हो सकती है. अस्थमा का पेशेंट है तो जिस तरीके से विजेस सुनाई जाती है, या क्रेपिटेशन सुनाई जा सकते हैं, जैसे कोई सीसीएफ का या एलवीएफ का पेशेंट है जिसमें बेसिक क्या होता है, फ्लूइड कलेक्शन शुरू हो जाता है. तो फ्लूइड कलेक्शन, प्लूरल इफ्यूजन हो, फ्लूइड कलेक्शन बायलैटरली हो, तो ऐसे में आपको क्रेपिटेशन सुनाई आते हैं. और क्रेपिटेशन हमेशा हम बेसिस ऑफ लंग पे पहले देखते हैं. तो बेसिस को आप एंटेरियरली भी ऑस्कल्टेट कर सकते हो, बिकॉज वेरी स्मॉल पार्ट इज ऑफ बेस हियर, very small part, है ना. And posteriorly the major portion is of lower lobe. Bilaterally you can auscultate like this infrascapular area. Okay, so auscultate anteriorly, upper middle lower, posteriorly upper middle lower means suprascapular, interscapular and infrascapular auscultation should be done. So we have seen 3 abnormalities. One, bronchial breath sound, quality of breath sound we have to evaluate for whether it is bronchial, whether it is vesicular, whether it is bronchovesicular, and it is present normally. Bronchial present over trachea, bronchovesicular present on upper sternum or upper paraspinal area posteriorly, that is bronchovesicular, and vesicular present peripherally. So if it is there, it is normal, but if bronchial is audible other area on other area, then it is abnormal, and you can confirm it with vocal resonance like egophony, bronchophony and whispering pectoriloquy. And at the end we are going for additional or adventitious sounds like pleural rub, creps or crepitations or wheezes. Okay, this is all about chest auscultation in respiratory system. Thank you very much.